आपको भारतीय रेल का एक कंपैरिजन बताते हैं जिससे आपको समझ आएगा कि रेल मंत्री ने रेल की हालत क्या और कैसे की है। आपने देखा होगा कि आजकल रेल में भीड़ अचानक बहुत ज्यादा बढ़ गई है, लेकिन आपको जानकर शौक लगेगा कि 2013-14 की तुलना में यात्री कम हो गए। 13-14 में कुल 852 करोड़ लोगों ने रेल यात्रा की थी। ये संख्या 2024 में घटकर 648 करोड़ रह गई। जब कम लोग यात्रा कर रहे हैं तो ट्रेनों में इतनी भीड़ क्यों है? समस्या ये है कि रेल मंत्री ने ट्रेनें कम कर दी हैं। 2018-19 में भारतीय रेल ने रोजाना औसतन 13,523 ट्रेन चलाई। 5 साल बाद बढ़ती आबादी के बावजूद 2024 में यह संख्या 11,000 हो गई है। क्या आप जानते हैं ऐसा क्यों किया जा रहा है? ताकि खराब हाल का हवाला देकर भारतीय रेल पूरी तरह से अपने दोस्तों को बेची जा सके।